हेलो फ्रेंड्स। आज मेरे बेटे को काफ़ी ज़्यादा सर्दी जुकाम हो गया है। इसके लिए मैंने सबसे पहला हमारा जो होम रेमेडीज़ है, अदरक, तुलसी, इन दोनों को ले लिया है बराबर मात्रा में और अच्छे से कूट लिया है। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट होती है जो सूजन को कम करते हैं, और तुलसी में एंटीबैक्टीरिया होती है जो इम्यूनिटी को बढ़ाती है। तो फ्रेंड्स, दोनों को कूट कर मैंने इसका रस निकाल लिया है और थोड़ी हनी ऐड कर दी है। हनी जो है वो गले को ड्राई नहीं होने देती और गले की सूजन को भी कम कर देती है। तो आप भी ये ट्राई कर सकते हैं और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा।